हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करते हैं आप खैर खैरियत से होंगे। और आज हम लोग मूवी रिव्यू करने जा रहे हैं फिल्म शैतान, जो 8 मार्च 2024 में रिलीज़ हुई है। और रिव्यू करने से पहले जल्दी से इनके जो भी डायरेक्शंस है, रिटन है, स्टोरी है, जो भी क्रेडिट्स हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। ये फिल्म डायरेक्ट की गई है विकास बहल जी के द्वारा। रिटन है आमिर कियान खान सर ने कहानी को लिखा है बेसिकली। और ये मूवी रीमेक है गुजराती हॉरर मूवी वश, जो 2023 में लॉन्च हुए थे, रिलीज़ हुए थे। उसकी रीमेक है बेसिकली इन हिंदी वर्जन। और ये प्रोड्यूसर है जो इस मूवी के, वो खुद विकास बहल जी हैं। ज्योति देशपांडे मैम हैं, जो ऑलरेडी लापता लेडीज़ में भी उनका को प्रोडक्शन रहा है। अजय देवगन सर हैं। अभिषेक पाठक, कुमार मंगत पाठक जी प्रोड्यूस कर रहे हैं ये मूवी को। स्टार कास्ट के बारे में अगर मैं बात करूं तो 5 मुख्य किरदार है जो इम्पोर्टेंट किरदार है कास्ट में। अजय देवगन हैं, आर महादेवन सर हैं, ज्योतिका मैम है, जानकी बॉडीवाला है और अंगद राज है बेसिकली। सिनेमेटोग्राफी जो की गई है वो सुधाकर रेड्डी के द्वारा की गई है और काफ़ी शानदार सिनेमेटोग्राफी है। और एडिट ये मूवी को किया गया है संदीप फ्रांसिस के द्वारा। सो दिस इज़ द ओवरऑल ऑफ द मूवी। द मूवी इज़ म्यूज़िक। इनमें जो म्यूज़िक दी गई है वो अमित त्रिवेदी जी के द्वारा दी गई हैं। और प्रोडक्शन हाउसेस जो है वो है जियो स्टूडियो, देवगन प्रोडक्शंस एंड पैनोरामा स्टूडियोज़ के प्रोडक्शंस हैं बेसिकली। और ये मूवी 132 मिनट, आपको तकरीबन 1.5 घंटा की मूवी मिलेगी बेसिकली। और इसका बजट है 40 करोड़ रुपए का बजट है। 40 करोड़ रुपए के बजट से ये मूवी बनी है। और अभी तक इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन रह चुकी है 211 करोड़ रुपीस, जो 2024 का सबसे हाईएस्ट कलेक्शन बनाता है और हॉरर फिल्म में सबसे हाईएस्ट कलेक्शन बनाता है। सो ये हो गया ओवरऑल मूवी के बारे में। अब मैं रिव्यू दूंगा इस मूवी के बारे में। मैंने ये आपको पहले इसकी ओवरऑल चीज़ के बारे में क्यों बताया, क्योंकि ये एक भारी प्रोडक्शंस, मतलब बहुत हेवी प्रोडक्शंस हैं। मैंने ये एक लो बजट फिल्म नहीं है। आर महादेवन जैसे एक्टर्स को कास्ट किया गया है। अजय देवगन सर खुद हैं, जो 2 बहुत ही बड़े सुपरस्टार्स हैं बेसिकली। ये मूवी का जो मेरा रिव्यू रहेगा, अभी इसकी IMDb रेटिंग जा रही है 6.8 बेसिकली। बट मेरा पर्सनल रिव्यू इस मूवी को लेकर कुछ खास अच्छा नहीं रहा है। मैं बहुत एंटिसिपेटेड था, बहुत एक्साइटेड था, क्योंकि आर महादेवन इज़ वन ऑफ माय फेवरेट एक्टर्स बेसिकली। वो मेरे वन ऑफ द फेवरेट एक्टर्स में आते हैं। उनकी जो भी मूवी रिलीज़ होती है मैं देखता हूँ। द मेन अट्रैक्शन वॉज आर महादेवन। बिकॉज ऑफ आर महादेवन आई हैव वॉच द मूवी। जब मैंने मूवी ये देखना शुरू किया, डायरेक्टर ने बेसिकली ये जो मूवी की स्टोरी, ये कहानी क्या बताना चाह रहा है, क्या संदेश देना चाह रहा है, क्या स्टोरी का लाइनअप है, सब चीज़ डायरेक्टर के हाथों होता है। अब मैं बात करूं डायरेक्टर साहब के, तो विकास बहल जी हैं, जिन्होंने ऑलरेडी चिल्लर पार्टी, क्वीन, सुपर 30 जैसे मूवी को डायरेक्ट किया हुआ है। क्वीन या चिल्लर पार्टी के बारे में नहीं भी बात करूंगा, बट सुपर 30 इज़ वन ऑफ द फाइनेस्ट मूवी इन इंडियन सिनेमाज विच इज़ बिन डायरेक्टेड बाई विकास बहल इटसेल्फ। बट पता नहीं क्यों यहाँ मुझे डायरेक्शन एकदम सही नहीं लगी, क्योंकि आप जब इतने बड़े बड़े एक्टर्स को लेते हैं, उन्होंने काम, एक्टिंग बहुत अच्छा किया अजय देवगन सर ने, आर महादेवन सर ने, बट स्टोरी क्या, किस डायरेक्शन में जा रहा है, उसका उद्देश्य क्या है, मैंने विलन क्या बताना चाह रहा है, विलन का पर्पस क्या है, वो चीज़ क्लियर नहीं कर पाए हैं डायरेक्टर साहब और सिनेमेटोग्राफर साहब मिलकर बेसिकली। ये मूवी की जो प्लॉट होती है बेसिकली, जैसे कि मैंने कहा अजय देवगन सर हैं बेसिकली। तो अजय देवगन सर ही इज़ अ CA, ही इज़ अ बिजनेस मैन, हिज नेम इज़ कबीर ऋषि। और उनकी बेटी है जानकी बॉडीवाला बेसिकली, जिनका नाम है जानवी ऋषि मूवी में है। शी इज़ अ हायर सेकेंडरी हाई स्कूल की बच्ची है, जिनको वशीकरण करते हैं आर महादेवन। वशीकरण मीन्स बेसिकली उनको वश में कर लेते हैं। वशीकरण होता है इस मूवी में उस बच्ची का। ये वशीकरण को लेकर इतना लंबा एक्सटेंड किया गया है
कि 1.5 घंटे के मूवी में, मतलब तकरीबन 1.5 घंटा का मूवी में आप 45 मिनट्स वशीकरण और वशीकरण से रिलेटेड चीज़ को खुलकर भी बताया नहीं गया। एक वशीकरण होता बहुत तरीके का है, इसमें कुछ ऐसा वशीकरण आउट ऑफ द लिमिट, आउट ऑफ द बॉक्स वशीकरण दिखाया गया है कि घर में कुछ ऐसे स्थिति हो गए हैं जो उनके बच्चे को वशीकरण कर लिए, पेरेंट्स हैं वहाँ पर, बट बहुत सारे प्रोबेबिलिटी हैं, बहुत सारे कॉम्बिनेशंस उठते हैं कि माँ बाप को क्या करना चाहिए। वो इवन पेरेंट्स बीइंग एन हायर टॉप क्लास एडुकेटेड एंड रिच फैमिली, बेसिकली उनके कॉन्टैक्ट्स होते हैं, शार्प माइंड्स होते हैं, बट दे आर नॉट एबल टू डू एनीथिंग। सो आप जब मूवी देखेंगे तो आपको ये बहुत डिसअपॉइंटमेंट लगेगा, क्योंकि डायरेक्टर किस दिशा में मूवी को लेकर जा रहे हैं ये तय खुद नहीं कर पा रहे। सो मूवी को लेकर मेरा पर्सनल रिव्यू उतना खास नहीं है, क्योंकि एक्टिंग अगर मैं बोलूँ तो सब ने एक्टिंग अच्छा किया है, बट विलन का मकसद जो था वो रिलेट नहीं करा पाए हैं, डायरेक्टर दिखा नहीं पाए। और मेरा पर्सनल रिव्यू में मैं अगर बोलूँगा तो 6.6 रिव्यू की 1988 की मूवी वीराना है। अगर मैं कंपेयर करूँ वीराना को और शैतान को, तो वीराना मुझे ज़्यादा बेहतर पसंद आएगा, क्योंकि उसमें हर चीज़ का मकसद साफ साफ बताया गया है, बट यहाँ पर नहीं। एट द एंड में क्या होता है कि व्हेन आर महादेवन इज़ गोइंग टू ट्रांसफॉर्म हिमसेल्फ इनटू एन अघोरी, एक्चुअली वो लाइक अघोरी रहते हैं जो शैतान की पूजा करते हैं, तो उनके अपीयरेंस को बहुत हाईलाइट किया गया है, स्लो मोशंस में उनके एक एक लुक को निहारा गया है, ठीक है, बट एट द एंड कहीं ना कहीं उसका क्या उद्देश्य था, वो क्या करना चाह रहा था, और एक वशीकरण से उतने सारे फौज उसने बना कर रखे थे, ये कहीं ना कहीं हज़म होने वाली बात नहीं है। सो मेरा पर्सनल रिव्यू मूवी की स्टोरी को लेकर उतना खास नहीं है। ओवरऑल ये मूवी बहुत अच्छी बनाई गई है, एक्टिंग क्योंकि बहुत अच्छा किया गया है। एंटिसिपेशन जितना मेरा था उतना उल्टा रिएक्शन है बेसिकली ये मूवी को देखने के बाद। मैं वेट कर रहा था कि मूवी कब ख़त्म हो, और जब मूवी ख़त्म हुआ तब बस यही दिखाया जाता है लास्ट में कि बुरा के साथ बुरा होता है, और कर्मा व्हाट गोज़ अराउंड कम्स बैक अराउंड, वैसे ही कुछ कंडीशन दिखाए गए हैं। मैं सस्पेंस नहीं तोड़ूंगा, आप लोग खुद एंजॉय कीजिए उस चीज़ को देखकर। वन टाइम वॉच मूवी है, अगर आर महादेवन सर हैं तो हम 2 बार 3 बार देखने का इच्छा होता है। अजय देवगन सर हैं तो देखने का बहुत इच्छा होगा। आपको थोड़ा सा मूवी दृश्यम टाइप की भी लगेगी, क्योंकि वो एक अपनी फैमिली को लेकर फंस जाते हैं। सो ही इज़ इन दृश्यम ऑल्सो ही इज़ लाइक फाइटिंग फॉर हिज फैमिली, ओवर हियर ऑल्सो ही इज़ फाइटिंग फॉर हिज फैमिली। एक मजबूर बाप को दिखाया गया है इस मूवी में, बट दृश्यम इज़ टोटली डिफरेंट, लाइक हैविंग अ डिफरेंट आउटपुट एंड डिफरेंट रिजल्ट एंड डिफरेंट स्टोरी। बट शैतान आज हमारे पास जैसी टेक्नोलॉजी है, जैसी स्क्रीन प्ले है, सिनेमाटोग्राफर्स हैं, लाइक टेक्नोलॉजी आगे बढ़ चुकी है, और बजट पहले नहीं हुआ करता था बट आज बजट है, बट उस हिसाब का डिलीवरी नहीं हुआ है। एज मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है ये मेरा। सो आप लोग ज़रूर मूवी को देखें, एक बार देखकर एंजॉय करें, मुझे बताएं कमेंट्स में कि आप लोगों को कैसा ये मूवी लगा बेसिकली। और जैसे कि मैंने ये लाइक कहा, साउंड ट्रैक लाइक ये मूवी में अमित द्विवेदी जी के का म्यूज़िक है, और जितने भी गाने हैं वो लिखे गए हैं कुमार सर के द्वारा। 4 ही ट्रैक्स हैं मूवी में। सो आप लोग जाएं, उसको एंजॉय करें, और देखकर हमें कमेंट सेक्शंस पर बताएं कि आप लोगों को ये मूवी कैसी लगी। थैंक यू।